आज खेत में लावनी करते टाइम मैं बहुत ज्यादा थक गया था और गर्मी की वजह से मेरे कपड़े भी गीले हो गए थे। फिर मैं उसका सॉल्यूशन सोच रहा था और तभी मुझे एक आइडिया आया। मैं एक डीसी मोटर और बैटरी लेकर आया और फिर एक कार्डबोर्ड लेकर उसके 2 पीस काट लिए। इसके बाद मैंने उसमें बटन लगाया और बीच में एक पीवीसी पाइप फंसा दिया और पीवीसी पाइप में मैंने डीसी मोटर को लगा दिया। फिर मैंने इस पाइप का एक टुकड़ा काटा और उसके नीचे एक कार्डबोर्ड का टुकड़ा लगाकर उसमें बैटरी को डाल दिया और फिर डीसी मोटर को उसके ऊपर सेट कर दिया। फिर मैंने एक पंखा लिया और उसे डीसी मोटर के आगे लगा दिया। तो बनकर तैयार है हमारा टेबल फैन। फिर जब मैंने इसे ऑन किया तो यार इससे तो आंधी तूफान आ गया। इसके बाद मैंने अपनी सारी गर्मी सुखा ली। बाकी आपको ये आइडिया अच्छा लगा तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब